नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ सर्दी खांसी होने के कारण और उपाय। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। ठंड के मौसम में बैक्टीरिया और वायरस तेजी से फैलते हैं। इसके कारण सर्दी जुकाम जैसी हेल्थ प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है। लेकिन कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे हैं जिनसे हम सर्दी खांसी से तुरंत आराम पा सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि ऐसे कौन कौन से उपाय हैं जो आप घर पर कर सकते हैं और जिन्हें करने से आप सर्दी खांसी से तुरंत राहत पा सकते हैं। जानते हैं इसके बारे में। पहला उपाय है तुलसी। 1 कप गर्म पानी में 5-6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें। इसे ठंडा करके दिन में 2 या 3 बार पिए। इससे आपकी सर्दी खांसी से आपको तुरंत राहत मिलेगा और आपका शरीर सही हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है मेथी दाना। मेथी दानों को पानी में उबालकर दिन में 2 बार पिए। फ़ायदा मिलेगा, बहुत जल्दी आराम मिलेगा, क्योंकि इसका इस्तेमाल करने से आपकी सर्दी खांसी तुरंत दूर हो जाएगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है काली मिर्च। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाकर चाटें। ऐसा दिन में 2 बार करने से सर्दी खांसी दूर होती है और आपको फर्क कुछ ही दिन में नजर आ जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है अदरक। 1 चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप पानी में उबालकर पिए। यह इन्फेक्शन और वायरस से बचाता है और आपके शरीर को स्वस्थ रखता है। अब फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है हल्दी। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिए। इससे बैक्टीरिया और वायरस से राहत मिलता है। आप चाहे तो हल्दी पाउडर को आप गुनगुने पानी में मिलाकर भी पी सकते हैं। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। अगला उपाय है गुड़। एक टुकड़ा गुड़ और अदरक को पीस लें। इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गरम कर लें। इससे दिन में 2 या 3 बार खाएं। आपको जल्दी ही आराम मिलेगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगले उपाय की, जो कि है अंगूर। आधा कप अंगूर के जूस में आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पिए। आपको बहुत जल्दी राहत मिलेगी। अगला उपाय है शहद अदरक नींबू का पानी। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गुनगुने नींबू पानी में मिलाकर पिए। आपको जल्दी ही फ़ायदा मिलेगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स अगले उपाय की, जो कि है किशमिश और अदरक। आधा मुट्ठी किशमिश को 1 चम्मच अदरक पाउडर में उबालकर पिए। आराम मिलेगा, बहुत ही जल्दी आपको फ़ायदा महसूस होने लग जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है नींबू पानी और किशमिश। 1 मुट्ठी किशमिश पानी में उबाल लें। इसमें आधा चम्मच नींबू पानी मिलाकर दिन में 2 बार पिए। आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो देखा फ्रेंड्स, आपने यही थे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिनके इस्तेमाल से आप सर्दी खांसी से बच सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।